अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम यूडीसी एलडीसी डाटा एंट्री ऑपरेटर और टाइपिंग टेस्ट की तैयारी से मुतल्लिक बात करेंगे। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि आपका टाइपिंग टेस्ट कैसा होगा, टेस्ट की तैयारी कैसे करें और टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ाएं या चेक करें। और टाइपिंग टेस्ट से मुतल्लिक जितनी भी आपके सवाल हैं उनका जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो अभी हम बढ़ते हैं टाइपिंग की तरफ और इसके लिए हमने एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, टाइपिंग मास्टर 11। और पाकिस्तान में जितने भी टेस्ट होते हैं वो टाइपिंग मास्टर 11 पे ही लिए जाते हैं। तो अभी हम सॉफ्टवेयर पे जाते हैं और वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट कैसे परफॉर्म करना है ये देखते हैं। तो ये हमारे पास टाइपिंग मास्टर ओपन हो गया और इसके बाद हम यहाँ पे अपना नाम एंटर करेंगे और जब आप टेस्ट देने जाएंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन होगी और उसके बाद आप यहाँ पे अपना नाम एंटर करेंगे और इसके बाद एंटर, और यहाँ पे वो आपको कोर्स जो है वो लगा के देंगे और यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक हुआ होगा और आपके लिए यहाँ पे वो एक पैराग्राफ चूज़ करेंगे। और पैराग्राफ डिपेंड करता है कि आपका जो टेस्ट है वो कैसा होगा और इसके अलावा आपका कितनी ड्यूरेशन का टेस्ट है, तो इस हिसाब से वो आपको एक पैराग्राफ सेलेक्ट करके देंगे। जैसे मैं ये पहले वाला पैराग्राफ जो है ये सिलेक्ट कर रहा हूँ और इसके बाद वो ड्यूरेशन सेट करके देंगे। जैसे अक्सर हमारे टेस्ट के ऊपर लिखा होता है कि आपने 30 वर्ड्स 5 मिनट में टाइप करने हैं, तो इस तरह वो आपके लिए कोई एक पैराग्राफ चूज़ करेंगे और साथ उसका टाइम ड्यूरेशन सेट करेंगे। यहाँ पे आप 1 मिनट से लेके 30 मिनट तक जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ड्यूरेशन के सिलेक्ट करने के बाद वो यहाँ से एक पैराग्राफ सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको ये ऊपर वाला पैराग्राफ जो है वो एज सेम यहाँ पे नीचे टाइप करना है और इसके लिए आप जैसे ही फर्स्ट वर्ड प्रेस करेंगे तो आपका जो टाइमिंग काउंटर है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी जैसे ही मैंने ए प्रेस किया तो यहाँ पे टाइमिंग स्टार्ट हो गई और जैसे जैसे आप टाइप करते जाएंगे टाइम भी गुजरता रहेगा और ये ब्लू मार्क जो है वो आपके नेक्स्ट आने वाले वर्ड्स को शो करता जाएगा। तो अभी हमने ये पैराग्राफ जो है वो 4 मिनट में तकरीबन 3.5 मिनट में लिख लिया है। और यहाँ पे एक बात का आपने ख्याल रखना है कि आपको जो आपकी मिस्टेक हो जाएगी वो आप दोबारा ठीक नहीं कर सकते। और इसके बाद जब टाइम फिनिश हो जाएगा और तो आपका ये टेस्ट वहीं पे रुक जाएगा। और अभी मेरा तो टाइम रहता है तो अभी हम कुछ देर वेट करते हैं और जैसे ही टाइम फिनिश होता है तो आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो हम डिस्कस करेंगे। जैसे ही टाइम ख़त्म होगा तो ये टेस्ट जो है वो लॉक्ड हो जाएगा। एक्सरसाइज इज़ कम्प्लीटेड, प्रेस एंटर टू कंटिन्यू। तो अभी हम एंटर करेंगे और यहाँ पे हमारे पास जो टेस्ट के रिज़ल्ट्स हैं वो आ गए हैं कि हमारी जो एक्यूरेसी थी वो 63% थी, ग्रॉस स्पीड 13 वर्ड पर मिनट है, टाइम यूज़ 5 मिनट हमने यूज़ किया। हालांकि हमने टेस्ट पहले कंप्लीट कर लिया था लेकिन आपको ये चीज़ें दिखाने के लिए मैंने वेट किया। और नेट स्पीड जो हमारी है वो 8 वर्ड पर मिनट है। तो यहाँ पे हमारे पास ग्राफ शो हो रहे हैं। तो अभी हम यहाँ से रिज़ल्ट प्रिंट कर सकते हैं और यही प्रिंटेड रिज़ल्ट आपका जो टेस्ट के वक्त रिज़ल्ट होगा वो ऐसे ही प्रिंट किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा नाम भी शो हो रहा है, टेस्ट नेम, कि हमने कौन सा पैराग्राफ जो है वो कॉपी किया और लिखा हमने।
तो यहाँ पे हमारा रिज़ल्ट शो हो रहा है। तो सबसे पहले हमारा नेम और उसके बाद टेस्ट नेम के कौन सा पैराग्राफ हमें टेस्ट के लिए दिया गया था, इसके अलावा डेट और टाइम और टेस्ट ड्यूरेशन और इसके बाद एक्यूरेसी, नेट स्पीड, ये सब हमारे पास आ चुकी है। तो नेट स्पीड ही असल स्पीड होती है जो हमें कवर करना होती है। मिसाल के तौर पे 30 वर्ड्स पर मिनट है, तो हमें हमारी नेट स्पीड जो है वो 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। तो अभी यहाँ पे तो वैसे शो हो रहा है कि टेस्ट पास हो चुका है। बाकी मेरिट बनेगा, जितने भी स्टूडेंट्स टेस्ट को में अपीयर होंगे उनका मेरिट बनेगा और उस हिसाब से सिलेक्शन होगी। इसके बाद ये हमारी मिस्टेक्स हैं और जितनी मिस्टेक्स हैं वो हाईलाइट की हुई हैं और ये हमारे टेस्ट की रिपोर्ट है। इसके बाद हम टाइपिंग मास्टर पे जाते हैं और यहाँ पे व्यू एंड प्रिंट सर्टिफिकेट, इसके अलावा हम सर्टिफिकेट प्रिंट कर सकते हैं यहाँ से। और इसके बाद यहाँ से हम सर्टिफिकेट को प्रिंट कर सकते हैं और ये हमारा सर्टिफिकेट है और इसको सेव कर दें। प्रिंट करने के बाद इस सर्टिफिकेट को सेव कर लिया जाता है और वही आपका रिज़ल्ट होता है। और अगर आपने अभी टेस्ट देने जाना है तो आप टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर को यूज़ करके इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं और इससे आपको आपकी जो इम्प्रूवमेंट होगी, डेली वाइज इम्प्रूवमेंट होगी, उसका आपको पता चलता रहेगा। और अभी जो आखिरी सवाल है वो ये है कि आप टाइपिंग मास्टर कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो आप टाइपिंग मास्टर डाउनलोड करने के लिए इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं और वेबसाइट का लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस लिंक पे क्लिक करके टाइपिंग मास्टर का ट्रायल वर्जन जो है वो डाउनलोड कर लें और उस पर आप टाइपिंग स्पीड जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं और डेली वाइज आप अपनी टाइपिंग स्पीड को चेक कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वाचिंग। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाले ट्यूटोरियल्स के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।